मोहब्बत से रिहा होना ज़रूरी हो गया है। मेरा तुझसे जुदा होना ज़रूरी हो गया है। वफ़ा के तजुर्बे करते हुए तो उम्र गुज़री, ज़रा सा बेवफ़ा होना अब ज़रूरी हो गया है। धोखा देकर कोई नहीं बचता इस ज़िंदगी में, किसी ना किसी की बद्दुआ ज़िंदगी तबाह कर ही देती है। मोहब्बत वो चीज़ है मेरे दोस्त जो हंसते हुए को भी रुला देती है।